ये देखिए, ये ऐसे साउंड आता है तो कोई भी बंदा क्या समझता है कि हमारी गाड़ी का जो अंदर होता है बेंडिस या गियर कुछ भी ख़राब होता है। वापस एक बार आपको सुना दे रहा हूँ, देख लीजिए आवाज़ सुनिए, इसका कितना आवाज़ आता है। ये ऐसे आवाज़ आता है। ये इसको जो आप सोचते होंगे आवाज़ से सर, तो आप आवाज़ बना के इसको फिटिंग कर सकते हो, डाल सकते हो। इसमें क्या होता है, अंदर का बुचिंग वो ख़राब हो जाता है, उसमें प्ले आ जाता है, इसलिए इसका स्टार्टर का साउंड चालू हो जाता है। ये साउंड नहीं आना चाहिए, इसलिए हम लोगों ने क्या किया, स्टार्टर की पूरा मोटर ही चेंज कर दिए। तो इसलिए मोटर चेंज की, इसका साउंड बहुत आ रहा था। तो हमने भी और भी गाड़ी कैसे बनाए थे, बना के वापस फिटिंग किए। फिटिंग करने टाइम में जब गाड़ी के अंदर जब फिटिंग हुआ है, 2-4 दिन गाड़ी चली, बाद में वापस साउंड ऐसे आने चालू हो गया। तो इसलिए हम लोग अभी दूसरी गाड़ी में स्टार्टर इसलिए फिटिंग कर दे रहा हूँ। अब आपकी मर्ज़ी है, इसका बुश बनाना है। बुश बनाने के क्या करना पड़ेगा आपको, पूरा इसको ओपन करना पड़ता है। ये पूरा ओपन करके